आप देख रहे हैं लेटेस्ट कानपुर न्यूज। कानपुर देहात जनपद के सीएमओ कार्यालय के सीएमओ कुलदीप तोमर अपने दफ्तर के कक्ष -6 में कुछ इस तरह से काम करते नजर आए, जहां उनके कार्यालय के दरवाजे पर मास्क लगाकर ही प्रवेश करें और धूम्रपान निषेध की अपील छपी देखी। लेकिन साहब खुद न तो मास्क लगाए दिखे और कुर्सी पर बैठकर खर्राटे भरते नजर आए। अब देखना यह है कि अधिकारी इस मामले को कितना संज्ञान लेते हैं और इन पर इस दायित्वपूर्ण भरे कार्यों का कितना असर होगा। जबकि जनपद में गांव-गांव बुखार से लोग पीड़ित नजर आ रहे हैं, लेकिन साहब की कार्यशैली इस तरह दिखी। सब्सक्राइब करें हमारे लेटेस्ट कानपुर न्यूज़ चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें।